ध्यान से देखिए दोस्तों इस प्यारे से डॉल्फिन मछली को, जो कि इस मछली ने एक के बाद एक 120 बच्चों को अपने मुंह से ही जन्म दिया। इस लड़की को समुद्र के किनारे एक मछली मिलता है जो कि दिखने में भी काफी ज्यादा सुंदर लग रहा था, मगर दोस्तों ये मछली पहले ही मर चुकी थी। और जब इस लड़की ने मछली के पेट को थोड़ा सा कट किया, तब इस मछली के पेट से एक के बाद एक काफी सुंदर मोतियां बाहर निकलने लगता है। दोस्तों आप देख ही सकते हैं कि ये मोतियां देखने में कितनी सुंदर लग रहे हैं। और दोस्तों इस मोती की कीमत मार्केट में काफी अच्छी मानी जाती है, मगर दोस्तों मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इस मछली के पेट में ये मोतियां कहां से आ गई।